ये आप देख लीजिए, बारिशें कंटिन्यू हो रही है और वाटर लेवल जो जहलम में है कंटिन्यूसली राइज हो रहा है। तो वाटर लेवल अभी आप प्रेजेंटली देख रहे हैं, लाइव देख रहे हैं कि अभी जो लेवल बारिशें कंटिन्यू हो रही हैं और वाटर लेवल भी आप देख रहे हैं। तो इंशाल्लाह ऐसी कोई बात नहीं है, अभी इंशाल्लाह कल से मौसम ठीक हो रहा है। तो व्यूअर्स से भी बताना चाहेंगे कि आप कमेंट करें कि आपके एरियाज़ में पानी की लेवल कैसी है, क्या है, तो बारिशें हो रही हैं नहीं हो रही है। तो आप भी अपडेट दें, आप किस डिस्ट्रिक्ट से हैं और वहाँ पे मौसम अभी कैसा है। बारिशें हो रही है कंटिन्यूसली, यहाँ पे आपको हम दिखाना चाह रहे हैं कि कंटिन्यूसली अभी श्रीनगर में बारिशें हो रही हैं। तो आप भी अपडेट करें कि आपके एरियाज़ में अभी कैसा मौसम है, बारिशें हो रही है नहीं हो रही है। और आप रहे न्यूज़